तो मैंने यहाँ पे स्कैनर इसका कनेक्ट कर दिया है और चाबी चालू करके अपन देखेंगे। यहाँ पे मैंने चाबी चालू कर दी तो यहाँ पे कस्टम मीटर में सभी लाइटें आ रही है, बट चेक लाइट नहीं आ रही है। यहाँ पे आप देख सकते हो, मैंने बंद चालू करके देखी। तो अब क्या करेंगे, सबसे पहला स्टेप रहेगा स्कैन करना अपना, कि अपना ECU जो कनेक्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा। कुछ गाड़ियों में ऐसा होता है, प्रॉब्लम कुछ और होता है और चेक लाइट नहीं आती, या तो इंजन में कुछ प्रॉब्लम हो, सेंसर वायरिंग में कुछ प्रॉब्लम ही नहीं रहता, इसलिए फॉल्ट नहीं आता उसमें। तो अभी टोयोटा में मैं 16 पिन में जाके इसको कनेक्ट कर रहा हूँ। तो ये मेरा कनेक्ट हो चुका है, ETOS आ चुकी है, 2011 मॉडल है। यहाँ से ओके करेंगे, आगे चलेंगे और यहाँ पे मेरा सिस्टम सिलेक्शन करेंगे अपन सबसे पहले। थोड़ा वीडियो क्लियर नहीं हो पा रहा, और इंजन में जाके देखेंगे। तो यहाँ पे मेरा जो है वो इंजन स्कैन हो रहा है और काफ़ी सारी एरर दे रहा है, आप देख सकते हो। इसमें फ्यूल की है और बहुत सारी एरर है। तो मैं सबसे पहले सभी एरर को एक बार क्लियर करूँगा। क्लियर करने के बाद एक बार देख लिया नो DT से आ रहा है। फिर क्या करूँगा, एक बार गाड़ी को मैं सेल लगाऊंगा और एक बार लाइव डेटा देखेंगे, क्या इंजन की स्पीड है, बैटरी वोल्टेज है और अपना रेल का प्रेशर। तो यहाँ पे मैं रेल का प्रेशर ढूंढ ले रहा हूँ, तो रेल का प्रेशर मिल नहीं रहा और वीडियो में थोड़ा झांका झांका दिख रहा है, बट आपको मैं दिखाने की कोशिश करूँगा पूरा। तो यहाँ पे मेरा रेल प्रेशर मिल चुका है, पर ये PSI में है और देखेंगे तो यहाँ पे मेरा जो प्रेशर बन नहीं पा रहा, आप देख सकते हो 11.17 ही बन रहा है। जो रेल का प्रेशर है प्रॉपर बन नहीं पा रहा है, इंजन स्पीड भले दिखा रहा है। और DTC जब देखते हैं तो यहाँ पे मेरा DTC बन रहा है P1604। ये जो कोड बनता है उसको मैं अभी चेक करूँगा आगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ इंजन पे मैं आ चुका हूँ और इंजन पे अब किसी ने मिस्त्री ने आगे काम किया है। ये देख सकते हो, DRV को डायरेक्ट 12 वोल्ट दे के चेक किया है। यहाँ से वायर कट है, ये पंप वाले DRV की वह बात कर। गाड़ी में मैंने सभी चेक कर लिया, फिर मुझे एक प्रॉब्लम मिला है, मैं आपको दिखाऊंगा। तो मैं यहाँ से इमोबलाइज़र में जाऊँगा और इसका इमोबलाइज़र का डाटा किसी जगह पे मैंने सर्च किया, इंटरनेट पे नहीं था, तो मैंने सोचा इसका भी एक छोटा सा क्लिप बना दूँ वीडियो इसके साथ। तो यहाँ देख सकते हैं मेरा इमो में नो DTC आ रहा है। अब मैं इसका क्या करूँगा, लाइव डेटा देखूँगा। इसमें जो मेरा सब कुछ, आप अगर आपकी गाड़ी बंद है इसमें सिक्योरिटी एक बार चेक कर लीजिए। ये जो फंक्शन है यहाँ पे मेरे जैसे है, ऐसे सेम टू सेम आपके दिखा रहा है। यहाँ पे BCM मेरा ओके है, ये जितनी भी चीज़ें ओके आ रही है। तो मेरे को एक बंदे ने ऐसा बोला कि आपके इमो सिक्योरिटी सिस्टम में प्रॉब्लम रहेगा। तो मैंने पूरी किट भी बदल के देख ली, बट प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ। किसी भाई के साथ ऐसा ना हो, इसलिए मैंने छोटा सा जो क्लिप है ऐड कर रहा हूँ। तो प्लीज़ तो गाइज़ इसका हमने DRV भी है वो चेंज कर दिया, फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ। फिर हमको प्रॉब्लम मिला है, वो मैं आपको दिखाता हूँ। सेल मारो। आप देख सकते हैं कितना रिटर्न आ रहा है, देख सकते हैं यार रिटर्न है। तो यहाँ में मैं अंगली रखता हूँ, फिर भी प्रेशर से आ रहा है। मारो एक बार, ये देख सकते हो आप, दबा के रखा हुआ फिर भी प्रेशर से आ रहा है। ओके बंद करो। तो अभी क्या करेंगे, इसका जो इंजेक्टर इसको रिमूव करेंगे। तो गाइस इसका भी ये यहाँ से दोनों, इधर 17 नंबर इधर से निकाल के पूरा इंजेक्टर बाहर खोलेंगे। तो मेरा यही सोल्यूशन है। आप मैंने जैसे अभी नया, ये पुराना DRV है, मैंने भी नया DRV लगा दिया है। तो इस रिश्ते से आप जिसका DRV लगाने का पहला प्रोसेस है, आपको क्या करना है, इसकी जो जितनी चार जो रिटर्न लाइन है उसको ओपन कर देनी है, बैटरी पावरफुल लगानी है, इंजन एकदम ताकत से घूमना चाहिए, तो ही पता चल पाएगा। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे मैंने भी इसका फॉल्ट ढूंढ लिया। तभी क्या करूँगा, इसका इंजेक्टर रिमूव करूँगा मैं और दूसरा लगाऊंगा। उसके बाद चेक करूँगा कि ये दूसरे भी इंजेक्टर बैक लीक है कि नहीं, क्योंकि एक ही में अभी से ही प्रेशर इतना निकल रहा है, कदाच ये एक ठीक होने के बाद शायद वो भी रिटर्न होते हो। तो अभी क्या करेंगे, इसको मैं चेक करूँगा, फिर मैं आपको आगे का जो पार्ट है वो दिखाऊँगा। तो ऐसे ही अपन ट्रेस करते रहेंगे, लाइव प्रैक्टिकल वीडियो ऐसे ही हम काम करते हैं और ऐसे ही लाइव वीडियो आपको दिखाते हैं। तो देख सकते हो अब मैं पूरा दिन से मत रहा था गाड़ी को, आज शाम हो चुकी है, रात हो चुकी है, फिर भी काम चालू है। इसका पूरा इंजेक्टर को हम रिमूव कर लेंगे। ऐसे ही प्रॉब्लम रहते हैं, जो गैरेज वाले होते हैं या डीजल लाइन वाले होते हैं, ऐसे ही धक्का मार देते बोले ये तो वायरिंग वाले का फॉल्ट है। आप देख सकते हो वायरिंग को किस तरह से चीरा हुआ है। ये वायर देखिए आप इधर, ये सब कट लगा के जो DRV है डायरेक्ट 12 वोल्ट दे के चेक किए हुए हैं।
बट इसका जो DRV का भी मैं आपको दिखाऊंगा। इसमें एक में पॉजिटिव आता है, एक में नेगेटिव आता है। नेगेटिव ECM से आता है, ये पॉजिटिव फ्यूज के द्वारा से आता है या तो मेन रिले से आता है, और नेगेटिव का आप मल्टीमीटर से ही टेस्ट कीजिए। तो इसमें डबल DRV है, एक रेल पे DRV है, एक पंप पे DRV है। अगर ये DRV को चेक करना है तो ये आप खोल के यहाँ से प्रेशर चेक कर सकते हो। अगर ये प्रेशर दे रहा है तो ये पंप और DRV ओके है। फिर अपनों को जो रहेगा आगे ये रेल और इसका ही चेक करना रहेगा। पर 99% तक तो अपना इंजेक्टर का भी प्रॉब्लम दिखा रहा है। तो अभी दूसरा इंजेक्टर हम लाएंगे, इसमें फिटिंग करेंगे। ये देख सकते हो गाइस, हमने दूसरी नज़लों को चेक करने के लिए यहाँ पे हमने डफ नट टाइट कर दिए। सेल मार अंदर जाकर वो मार सेल। बंद कर। ओके मारो सेल, मारो। बंद कर दो और DRV बंद जो। तो अभी हम क्या करेंगे, इसका पुराना जो DRV है उसको लगा के एक बार चेक कर लेंगे क्या पुराना DRV ओके है, क्योंकि प्रॉब्लम कहीं और था और सॉल्यूशन हमने कहीं और से निकाला है। आप देख सकते हैं, अगर मेरी जगह पे आप होते तो आप क्या इसमें ख़तरा करते वो ज़रा कमेंट में मुझे बताइए। अभी मैं पुराना DRV लगा दूंगा। मैंने अभी 7,000 रुपये खर्चा कर। अगर कोई मेरा भाई वीडियो देखता है उसका पैसा बचता है तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, इससे आपको भी काम करने में आसानी रहेगा और जो वीडियो बनाने का मकसद है उसमें भी हमको आसानी रहेगी, क्योंकि ऐसे ही लाइव प्रैक्टिकल बनाते हैं हम वीडियो आपके लिए। वीडियो मैंने फास्ट किया क्योंकि वीडियो बहुत ही लंबा बन चुका है मेरा, इसीलिए। पर ऐसा ही मैं प्रॉब्लम मिला मैंने जो फेस किया है ऐसा किसी और के साथ ना हो, इसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो मैंने जो भी मैंने मेहनत की है आपके लिए की है, प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बस एयर निकलना ज़रूरी होता है। मार एक बार। एक मिनट। एक बार दूसरी में भी निकल। मार। बस मार। बंद कर दे। मार एक बार फिर से। ओके डन। ये वायर को लाकर टैप कर दो सब। फिलहाल अभी जो DRV का खर्चा हो चुका है इसको फटाफट मैं एकदम क्लीन करके जैसा मेरे पैकेजिंग में आया था ऐसा मैं इसको कर लूँगा, क्योंकि इसका भी मुझे पैसा वसूल करना पड़ेगा। ये मुझे स्विफ्ट में और काफ़ी गाड़ी में काम लग जाएगा, बट जो मैंने जो खर्चा कर दिया है ऐसा मेरा और कोई बाई ना कर दे, इसलिए बनाया वीडियो। और गाइस यहाँ पे जो नोजल रिपेयरिंग होके आ चुकी है, तो अभी नोजल को यहाँ से अंदर फिट करेंगे। यहाँ पे मैं पूरी नोजल फिट करके मैं आपको आगे का प्रोसेस दिखाऊंगा। अभी ये प्रोसेस चल ही रहा है, तो मैं इसका जो अभी मैंने डफ नट टाइट किया था उसको निकाल लूँगा। और फटाफट वीडियो को मैंने फास्ट किया है क्योंकि आपको देखने में भी आसानी रहे और देखने में भी मज़ा आए। काफ़ी वीडियो लंबा हो जाएगा तो आप देखोगे भी नहीं। अब देख सकते हैं मैंने पूरा वायरिंग भी टैपिंग कर दिया है यहाँ पे, और इसकी ओरिजिनल बैटरी मैंने फुल चार्ज कर दी है और लगाई है। चाबी बंद चालू करो, सेल मारो। गाड़ी को पूरा कंप्लीट फिट कर दिया है। अब इसकी गाड़ी को मैं थोड़ी एयर निकाल के गाड़ी को स्टार्ट करूँगा। गाड़ी घूमेगी, इंजन घूमेगा तो ही तेल आएगा, इसलिए एयर निकालना ज़रूरी है। बस यहाँ पे मैंने एयर निकाल के और गाड़ी को मैं स्टार्ट कर दूंगा। अब देख सकते हो उसका फायरिंग भी एकदम कंप्लीट फिटिंग हो जाएगा। थोड़ा वीडियो डब हो सकता है क्योंकि मुझे बात करने का मौका नहीं मिला, तो उस टाइम काम थोड़ा ज़्यादा था, इसलिए मैंने वीडियो ऐसा रिकॉर्ड करके रख लिया है जो अपना काम हो सकता है। देख सकते हो तो अभी गाड़ी पूरा कंप्लीट अपना स्टार्ट होता है, देख सकते हो। नोजल भी अपनी रिटर्न अभी अपनी जो है वो कंप्लीट हो चुकी है, आप देख सकते हो। रेस करो थोड़ा। कंप्लीट हो चुका है अपना गाड़ी। बस बंद कर दो, मारो सेल।
अब देख सकते हैं हाफ सेल में अब अपना गाड़ी जो है स्टार्ट होना हो चुका है और रिटर्न भी जो आना चाहिए वो कंप्लीट ही आ रहा है तीनों में, देख सकते हो आप। तो अभी इसको फिटिंग करते हैं और ट्रायल लगाते हैं एक छोटा सा। तो गाइस अब गाड़ी का हम ट्रायल लगा रहे हैं। देख सकते हैं क्लस्टोमीटर में कोई भी लाइट नहीं है। और एक मैं छोटी सी बात बताऊंगा आपको, थोड़ा गाड़ी को मैं आगे ले लेता फिर मैं आपको दिखाता हूँ। गाड़ी को थोड़ा आगे लेके मैं आपको दिखा रहा हूँ। गाड़ी को मैं आगे ले और साइड में कर रहा हूँ, मैं आपको दिखा रहा हूँ। इसमें एक छोटी सी चीज़ जो बाकी रह गई है वो, तो मैं भी क्या करूँगा, गाड़ी को मैं बंद करूँगा। गाड़ी मैंने बंद कर दी, अब इग्निशन ऑन करूँगा। अब देख सकते चेक लाइट नहीं आ रही, फिर भी मेरी गाड़ी स्टार्ट हो रही है। तो इसका ये बेसिक नॉलेज है, जब तक इंजन के अंदर कोई भी प्रकार की एरर नहीं आएगी तो इंजन के चेक लाइट जो शो नहीं होगी। तो ऐसा ही लाइव प्रैक्टिकल नॉलेज वाले वीडियो में देता रहूँगा आपको। हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और गाड़ी का एक छोटा सा मैं ट्रायल लगा रहा हूँ, देख लिया आप। गाड़ी मेरी चल रही है, अभी मैं इसको मैं पूरा थोड़ा सा चक्कर लगा के देख लूँगा। गाड़ी मेरी 100-120 हो चुकी है, पूरा कंप्लीट ही सक्सेसफुली हो चुका है। ऐसा ही नॉलेज मिलेगा आपको हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।